हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं मनदीप नाम की रोमांटिक आई लव यू शायरी। अगर शायरी की एक लाइन भी आपको पसंद आएगी दोस्तों, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शायरी को हम स्टार्ट करते हैं। हम वो नहीं जो तुझे गम में छोड़ देंगे, हम वो नहीं जो तुझे गम में छोड़ देंगे, हम वो नहीं जो तुझसे नाता तोड़ देंगे। हम तो वो हैं, हम तो वो हैं जो तुम्हारी सांसें रुके तो अपनी सांसें भी छोड़ देंगे, जो तुम्हारी सांसें रुके तो अपनी सांसें भी छोड़ देंगे। कुछ लोग खोने को प्यार कहते हैं, कुछ लोग खोने को प्यार कहते हैं, तो कुछ लोग पाने को प्यार कहते हैं। पर हकीकत तो यह है, पर हकीकत तो यह है, हम तो बस निभाने को प्यार कहते हैं, हम तो बस निभाने को प्यार कहते हैं।